दुआ की मरकज से जो बला आ चुकी वो भी टल जाएगी जो आने वाली है वो भी टल जाएगी हाँ एक बला और है बनाए मुन्जल और बलाए मुल्लक अजाय मुन्जल कजाए मुल्लक फैसला आ चुका एक है लटका हुआ है आने वाला दोनों फैसले तो दुआ से बदल गए एक फैसले का नाम और है पहले फैसले का नाम क्या है कजाय मुनजल अजाए यानी जो बला आ चुकी नंबर दो तो, जायजी आइंदा लटका हुआ है हुक्म आ रहा है वहाँ से नंबर तीन फजाय मुग़रम फतेहही आके रहेगी वो बला कितनी ही दुआ मांगो तो दुआ से ऐसी मुनजल और मोल्ल यानी जो आ चुकी जो आने वाली हट जाएगी लेकिन एक खजा फैसला है, है, है। उसका नाम मुगरबा इलाज क्या है अबू दाहूद शरीफ सिहावायत भी इन्नल अब्दा ऐसा सबकत लहू मंजिला इन्नल अब्दा ऐसा सबकत लहू मंजिला बंदों के लिए अल्लाह ताला ने बहुत ऊंचा दर्जा जन्नत में लिख दिया वलम जब लुभाहा अमल ही उस मंजिला और दर्ज फलम को या अपने अमल से नहीं पा सकता अमल में सुस्त है तो अल्लाह तला उस बलंद दर्जे पर पहुँचाने के लिए इतना जसत ही और गलत ही और माले इसके जिसम में कोई बीमारी या औलाद में कोई तकलीफ या माल में नुकसान पहुँचा कर किस सब्र की सुन मस बरता फिर सब्र की ताकत लेकर यानी उसको पास भी करा देते इम्तहान भी लेते हैं और पास भी खुद करा देते हैं जैसे कोई मुमतहन हो और कहे बेटा बच्चा तो मुश्किल है घबराओ मत लाओ कलम मैं तुम्हारा हाथ पकड़ता हूँ जो मैं कहूँ लिख के चल जाऊँ जब खुद दिखा दे तो सब बरहसाने का क्या मतलब जो उस मुश्किल को अल्लाह ताला उसकी ताकत भी सब्र की दे देंगे और उस मुकाम आरोप पहुँचा देंगे जो तो उसके लिए समझिए तो अब, तो अब सवाल पैदा होता है कि जो बला आ गई उसके लिए दुआ से करना तो मुफीद समझ में आता है तो डर गई जो तो आने वाली है उसके लिए भी दुआ का मुफीद होना समझ में आता है कि तो वो आने वाला भी फैसला जो है अल्लाह ने तो उठा लिया बला आने वाली नहीं आई लेकिन जो हमारा दर्जा बुलंद करने के लिए हमारा दर्जा बुलंद करने के लिए जन्नत में ऊंचा मुकाम मिलने की फैसला हो गया इसको मोहरम कहते हैं कतई ये तो इस, दुआ क्यों करे इसके लिए इसका दो जवाब हाँ है नंबर एक की हमको तो आपको क्या मालूम थी कतई है दर्जा बल्द करने के लिए कोई बला पर लिखा रहता है बुखार आ रहा है पेचिश लगी हुई बोलिए उसमें लिखा है कि ये जो खांसी आ रही है इस खांसी में छांसी का फैसला भी है तो छासी फासी और छांसी में फांसी होने वाली है लिजा हमें अबदियत और अबंदगी के तौर पर दुआ मांगना चाहिए हर हीरो पर अल्लाह तला हमें बिल्कुल आश्रित कोई भला जो आई डाल दे जो आने वाली है उसको भी डाल दो अब जो भला आके रहे की उसमें दुआ का फायदा क्या होगा अजी शराब में फरमाते हैं कि जो हमारा दर्जा बुलंद करने के लिए मना आने वाली है तो खुदा नहीं डालेगा दुआ से। फिर दुआ का क्या फायदा है? उसका फायदा दो है नंबर एक दुआ मांगना सुन्नत सुन्नत की दुआदायगी हो गई हमको क्या मालूम की पताई वाली है दर्जा बुलंद करने क्या मालूम ज्यादा दुआ मांगने ऐसी सुनत अदा होगी और आपकी सुन्नत सूरज और चांद की रोशनी ज़्यादा रोशन नंबर दो फायदा ये है कि उस बला को अल्लाह तुआ की मरकज ऐसी जो तो हमारा दर्जा बुलंद करने के लिए आई और करेगी नहीं लेकिन दुआ की बरकत से उस बला को अल्लाह तला मजेदार कर देंगे खारी की इमारत भी पेश करते हैं बहिन न खजान मुबरम बहिन न खजान मुबरम में बरकतिक दुआए ये तलज्जस वो खजाए मुबरम लजीज कर दी जाती है कमा ये तलज्जो अहल दुनिया दी ने ना यहाँ जैसा की अहल दुनिया बिरयानी और कबाब में मजा लेते हैं अपनी दुनिया की नियमतों में तो अल्लाह तो अपने आशिकों के अंदर वो उस गला को लजीज कर देते जिसकी मिसाल दो है शामी कबाब ए शस खा रहा है मिर्च खूब है मजा ले रहा है आंसू में बह रहा है लेकिन जरा आप उससे कहिए कि जनाब कुछ मुसीबत में नजर आ रहे हैं आप, आपके आंसू बह रहे हैं मालूम होता है जनाब कुछ मुसीबत में है ये जो आप खा रहे हैं जहर ये हमको दे दीजिए आप देंगे उसको आप कहेंगे जहर नहीं है ये ये मिर्चों से मजे अंदर अंदर मजे ले रहा हूँ ये मिर्चों के आंसू है लज्जत के आंसू है तो अगर अल्लाह वाले के भी आंसू भी निकल आए तो तस्लीम की लज्जत तस्लीम के आंसू है अंदर अंदर, अंदर उनको अल्लाह के मर्जी पर राजी रहने का लुत्फ रहता है